घोड़ामार आबशार पाकिस्तान। Another hidden place in the Pakistan, Attock city। ये जी असी अटोक शहर ने नाल थोड़ा जिहा करके बाहर आए पे हाँ। घोड़ामार आबशार इस आखने ये वो जगह है जी। अटोक वाले बंदे जेह्ड़े हैन उन्हें कम से कम इत्थे आना चाहिए है। हून इत्थे आवन डेरा खुले जाए जी पुख्तानो दा पारम पुख्तानम रातली शीरूना कोल चसूक दा सिर सपाटे शौकीन दी डेरा खुले जाए और जी आबशार दे मुंगला दे कुछ को हाइकिंग के लिए बहुत अच्छी जगह है। एडवेंचरस खूबसूरत स्पॉट है, बहुत हिडन और खूबसूरत स्पॉट। ये देखे सामने खूबसूरत बेहतरीन। अटक से तकरीबन 30 किलोमीटर के फासले पर रही है बाग नीलाब घोड़ामार आबशार। ये आबशार का ड्रेन वे, यहाँ से एक्स्ट्रा पानी निकल के आगे चला जाता है। Oh, finally reached। Beautiful। इधर बिछाया, इधर बिछाना है जगह को थोड़ा बेहतरीन बना दो।